तो मैं आ गया एक और नई वीडियो के साथ। आज की वीडियो में हम लोगों का टॉपिक है साइक्लोन्स एंड फ्लड्स। तो हम लोगों ने नया चैप्टर शुरू किया था नेचुरल कैलेमिटीज़। तो हम लोगों का पिछली वीडियो में जो हम लोगों का टॉपिक था उसमें अर्थक्वेक्स टॉपिक्स था। तो अर्थक्वेक्स हम लोगों ने पूरा कर लिया था और अब हम लोग करेंगे साइक्लोन्स एंड फ्लड्स। साइक्लोन्स आर वेरी अ कॉमन occurrence in the coastal areas of India। साइक्लोन मतलब साइक्लोन होते हैं वहाँ पर ज़्यादा आते हैं जहाँ पर इंडिया का जो क्षेत्र समुद्र में है, मतलब पानी के पास है। A cyclone is a very strong wind accompanied by heavy rain। मतलब साइक्लोन का मतलब होता है बहुत ही स्ट्रॉन्ग, मतलब बहुत ही तेज़ तूफान की तरह हवा और बहुत ही तेज़ बारिश के साथ उसे साइक्लोन बोलते हैं। द स्ट्रॉन्ग विंड्स एंड द रेन डैमेज हाउसेज एंड स्पॉइल क्रॉप्स एंड कैन इवन ब्लो डाउन इलेक्ट्रिक वायर्स। मतलब जो बहुत ताकतवर, मतलब स्ट्रॉन्ग हवा आती है उससे जो है हाउस डैमेज हो सकते हैं, घर डैमेज हो सकते हैं, जो हम लोगों के फसल होते हैं किसानों की वो डैमेज हो सकती है, और बिजली के तारों को भी वो क्या होते हैं डैमेज हो सकते हैं, गिर सकते हैं, बिजली के पोल गिर सकते हैं और तारें उनमें से गिर सकती हैं। When there is a heavy rain, when there is heavy rain, rivers rise above their banks. The overflowing water from rivers enters homes and fields, causes floods। तो मतलब जब बहुत बारिश होती है तो मतलब जब जहाँ पानी लगा होता है, मतलब जहाँ वाटर बॉडी होती है, लेक तालाब, उसमें पानी ओवरलोड हो जाता है, मतलब ओवरफ्लो होने लगता है और इससे बगल घरों में पानी आ सकता है, और घरों में पानी आ सकता है, साथ में उसके बगल में जो फील्ड है, मतलब जो मैदान है, उसमें भी पानी घुस सकता है, उससे बोलते हैं फ्लड। Floods also happen near the sea during cyclones as strong wind causes high waves called tidal waves in the sea। मतलब floods जहाँ पर साइक्लोन होता है वहाँ पे भी फ्लड आते हैं, क्योंकि जब हवा आती है बहुत तेज़ी से तो वो जो पानी होता है वो उठता है और उठ के सबको बहा ले जाता है, उसे फ्लड बोलते हैं। People and animals die due to drowning। Floods and cyclones cause great damage to life and property। मतलब जो लोग होते हैं, जानवर भी और आदमी, मतलब लोग भी कभी कभी जब डूब के ड्राउन हो जाते हैं, मतलब डूब के मर जाते हैं। और तो फ्लड और साइक्लोन जो होता है वो बहुत ज़्यादा डैमेज करता है लाइफ को और प्रॉपर्टी को। Weather forecasters study the weather। They can predict a flood or a cyclone most of the times। मतलब जो वेदर फोरकास्टर्स होते हैं वो सैटेलाइट्स के थ्रू वेदर चेक करते हैं, तो वो बता सकते हैं कि कब यहाँ पर आने वाला है फ्लड, कब यहाँ पर आने वाली सुनामी, कब आने वाली है यहाँ पर साइक्लोन, कब आने वाला है। तो साइक्लोन महाराष्ट्र में भी आया था, मैं नहीं जानता कहाँ आया था, ये मैं भूल गया हूँ, पर महाराष्ट्र में आया था। तो प्रेडिक्ट मतलब वेदर फोरकास्टर्स ने बताया था कि यहाँ पर साइक्लोन आने वाला है, इस जगह की जिस टाइम पे आने वाला है उस जगह की उस टाइम पे इलेक्ट्रिसिटी काट ली जाएगी और सब लोग सावधान हो जाए। सबको सावधान कर दिया गया था कि साइक्लोन आने वाला है। The warning is given to the people over the TV, रेडियो और इन न्यूज़पेपर्स। मतलब वार्निंग जो है, वार्निंग आती है कि टीवी में वार्निंग आती है, रेडियो में आ जाती है और न्यूज़पेपर पे भी आ जाती है। पीपल जो लोग होते हैं वो अपने जानवरों को और खुद अपनी बिलोंगिंग्स को किसी सेफ प्लेस में, मतलब ऊंची जगह पे जहाँ पर पानी नहीं आ पाता है, उस जगह पर मूव कर देते हैं कि पानी जो है वहाँ पर ना आए और उनकी जो प्रॉपर्टी है उन पे, मतलब प्रॉपर्टी को तो कोई शिफ्ट कर नहीं सकता, एक जगह पे बन गई तो बन गई, उसे कोई शिफ्ट नहीं कर सकता, पर अपनी बिलोंगिंग्स को और अपने जानवरों को तो लेके हायर प्लेसेस पे बचा सकते हैं ना। हाँ, तो वही करते हैं जिससे उनके जानवरों को, अगर उनके पास कोई जानवर है, या उनकी बिलोंगिंग्स को डैमेज नहीं होता है, बाकी प्रॉपर्टी को बहुत डैमेज होता है। और यहाँ तक कि ये भी करते हैं लोग कि उनका जो छत होता है, मतलब जो जो लोग गांव में रहते हैं तो वो लोग
मिट्टी का या लकड़े का या बैम्बू का घर बनाते हैं, और बैम्बू का जब घर बनाते हैं तो ऊपर की ओर जो छत बनाते हैं उसे लोग स्ट्रॉन्ग बनाते हैं कि जब बारिश या साइक्लोन आए तो वो जो हवा आती है तो वो कभी कभी छत भी उड़ा ले जाती है, तो छत वो ना उड़े तो उसे स्ट्रॉन्ग बना देते हैं कि छत ना उड़ पाए। बट कुछ भी हो, प्रॉपर्टी डैमेज होगी, उनकी फसल डैमेज हो जाती है, क्योंकि जिस अगर किसी चीज़ को, उनकी किसी बिलोंगिंग को वहाँ पर सेट कर दिया गया है तो उसे हटाया नहीं जा सकता, क्योंकि वो वहाँ पर सेट हो गई है, उसे हटाया, घर मतलब बन गया है, अब घर को हटा के किसी पहाड़ पे नहीं ना ले जा सकते। हाँ, तो उनकी फसल उग गई है तो उनकी फसल को वहाँ से नहीं हटा सकते, वह फसल वहीं रहेगी, इसलिए क्रॉप्स डैमेज हो जाती हैं। When floods or cyclones occur, rescue workers are immediately put into action. These workers could be people from the community or government agencies. मतलब जब फ्लड या साइक्लोन आता है तो बहुत लोगों को मतलब काम पे लगा दिया जाता है कि मतलब हेल्प करनी है जो लोग अफेक्टेड हैं इस चीज़ से। वो जो लोग होते हैं वो मेनली तो जिस जगह पे वहाँ की कम्युनिटी से होते हैं या गवर्नमेंट से होते हैं, गवर्नमेंट एजेंसी से, मतलब और बहुत ऑफन में ऐसा होता है कि आर्मी को बुलाया जाता है मदद करने के लिए लोगों की, जो लोग अफेक्टेड है। तो हेलीकॉप्टर से मतलब क्या होता है, खाना पानी और दवाइयाँ एयर ड्रॉप की जाती हैं, और रिलीफ कैंप्स मतलब टेंट लगाया जाता है जिन लोगों, होमलेस पीपल के लिए, जिनके पास जिनका घर जो है उनका पूरा घर टूट गया है, या उन लोगों के लिए जिनके पास घर ही नहीं है। और डॉक्टर्स को मतलब पूरी तरह ड्यूटी पे लगा दिया जाता है, क्योंकि इस टाइम बहुत सारे डिजीजेस हो सकते हैं, किसी को भी कॉलेरा हो सकता है, गैस्ट्रोएंटेरिटिस हो सकता है, टाइफाइड और ESI डिजीजेस हो सकते हैं। और यहाँ तक कि जो पानी लगा है तो उसमें पानी में लोग वॉक करके जाएंगे तो स्नेक बाइट्स भी हो सकते हैं, मतलब सांप भी काट सकते हैं, कि वॉक करके जाएंगे तो सांप भी चिड़चिड़ाए रहते हैं, उन्हें भी अपने घरों से भागना रहता है, क्योंकि वहाँ पर फ्लड लगा है तो वो जल्दी जल्दी में काट लेते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि ये हमारी जान पर खतरा करेंगे। तो जो रेड क्रॉस एक संस्था है, वो मेडिकल संस्था है, वो गुड्स, मेडिसिन्स और क्लोथ्स मतलब कपड़े और सामान खाने पीने का और मेडिसिन्स मतलब दवाइयाँ लोगों को एयर ड्रॉप करके देती है जो लोग अफेक्टेड हैं। तो रेड क्रॉस एक संस्था है जो लोगों की मदद करती है जब लोग साइक्लोन या किसी फ्लड से अफेक्टेड होते हैं। और भी बहुत सारी संस्थाएं मदद करती हैं, ऐसी बात नहीं है कि खाली रेड क्रॉस मदद करती है। अब ड्राउट एंड फेमाइन चैप्टर को हम लोग कल पढ़ेंगे, कल नहीं मतलब हम लोग ड्राउट एंड फेमाइन चैप्टर की जो वीडियो है वो आएगी नेक्स्ट मंडे को, मतलब मंडे को आएगी, अगले मंडे को, इस मंडे को नहीं, कल नहीं आएगी, अगले मंडे को आएगी। तो टिल देन गुड बाय।